So shall we start now? Good morning, students. So this is the third class of your personality development and art appreciation. In the last class, we have seen growing up. So we will start once again what we have done. What was the objective of teaching this? Because I wanted you to become self-aware of your own status, right? And the risks which are involved in challenges that came or changes that come in growing up case. Coping with emotions, extremely important. Sometimes it so happens that you don't feel ki aisa kuch ho raha hai, but aap apne emotions ko kabu nahi kar pate and you are going in a wrong direction only because of the emotional attacks that takes place on your personality. And due to that, there are so many people who do so wrong things, like they do atmahatya or something like that. Or they stop studying, all that kind of thing. So you should know how to cope up with your emotion. When you should know how to cope up with your emotion, you should develop a critical thinking. Critic means what? A person who is analyzing whether the thing is right or wrong. Film critics hote hain, jo film ko dekhte hain aur uske bare mein acche aur bure reviews dete hain. So you should develop that kind of thinking. Ye jo hua, iske bare mein kya socha ja sakta hai? Confidence to take a stand. Very important that when we ended last class, you yourself told me you were confident that yes, we have realized that this is something wrong which we started thinking. So you will become more responsible, you will be confident to take risk, you will be having responsible behavior, you will not have irresponsible behavior. We had taken the examples of Tanvi, Meena, Sadhana and Manish. So here you should try to figure out what are your qualities. You may not be having one like pura Sadhana ke jaisa ya pura Manish ke jaisa ya pura Tanvi ke jaise personality nahi hogi. Aap usme se aapke kaun se hain? My personality, I feel energetic, right? But Manish had good stamina to play and study. I don't have good stamina to play and study. ऐसा कुछ ना कुछ आपके बारे में जो रहेगा वो आप अपनी पर्सनैलिटी के बारे में लिख कर निकालेंगे. Is it absolutely clear? Okay. Yes, yes. Yes. I told you what is the meaning of adolescence, rather from where the word has come. To achieve identity is very important. Now physical changes, emotional changes and changes in thinking. These changes, whatever are occurring in your life, you will write about it. Right? पहले जिस चीज के लिए हम कभी नहीं डरते थे, अगर एक छोटा सा बच्चा रहता है ना, उसको बोलो कि जा वो अंकल से बात करके आ जा. ये छोटा बच्चा जिसको कुछ समझता नहीं है, किसी ने उसको प्यार से बुलाया, वो दूसरे की गोदी में चला जाता है, किसी से बात करने लग जाता है. बट जैसे जैसे आप बड़े होने लग जाते हैं ना, वो क्या सोचेगा? आप अपनी मम्मी के साथ शुरू हो जाते हैं. उनको ऐसा मत बोलो. दे आर टेलिंग इट कि नहीं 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 तू तू जाऊन बोले टीचर शी यू डोंट गो एंड टीच गाउन पहन के बाहर मत जाओ. यू पीपल्स डेवलप दैट चेंजेस इन थिंकिंग, राइट? कुछ न्यूज जैसी चीजें देखने लग जाते हैं, ठीक है? इन्फ्लुएंस ऑफ द पीयर. पियर्स का इन्फ्लुएंस बहुत इंपॉर्टेंट है. पियर मतलब खाने वाला फल पियर नहीं होता,
पीयर ग्रुप मतलब आपके दोस्तों के जैसे आप बन जाते हैं। पहले आप अलग रहते हैं और कुछ समय बाद आपके दोस्तों के जैसे बन जाते हैं। अगर कोई जैसे कुछ लोग रहते हैं जो खड़े होंगे फटक से आंसर देंगे, बट बाकी लोग बात नहीं कर रहे ना, इसलिए मैं भी बात नहीं करूंगा। दैट इज इन्फ्लुएंस ऑफ द पीयर। इन अवर क्लास ऑल्सो नियर अबाउट 60 स्टूडेंट्स आर सिटिंग देयर, hardly 10 to 12 are talking in the class and the remaining, that does that mean that they don't want to listen? No, they want to listen. Does it mean that they don't want to talk? Nahin, they want to talk also, but log kya sochenge? Peer pressure jo hota hai, friends kya bolenge, us wajah se cheeze ko change karne lag jate hain. That should not take place, right? Start understanding. थिंकिंग चेंजेस क्या होते हैं? दे स्टार्ट अंडरस्टैंडिंग इम्प्लिसिट सोशल नॉर्म्स एंड बिलीफ। कुछ ऐसे सोशल नॉर्म्स एंड बिलीफ्स हैं, उसको बिलीव करने लग जाते हैं जिस जगह पे रहता है उस जगह के। लाइक आई डोंट वॉन्ट टू से, बट सम पीपल स्टार्ट वेयरिंग सर्टन पर्टिकुलर ड्रेसेस पहनने लग जाते हैं, फेस कवर करने लग जाते हैं, या कुछ अलग प्रकार के कपड़े पहनने लग जाते हैं। डे ड्रीमिंग स्टार्ट हो जाती है कि हाँ हम ऐसे बनेंगे ना, फिर मैं मेरा ऐसा घर बनाऊंगा ना, फिर मैं वैसा बनाऊंगा ना। दिस टाइप ऑफ चेंजेस अकर इन योर लाइफ, यू गेट कंफ्यूज अबाउट लॉट ऑफ थिंग्स, यू डेवलप सर्टेन स्ट्रॉन्ग ओपिनियंस अबाउट फ्यू थिंग्स। लाइक रहते हैं कुछ लोग, जैसे मुझे था कि आई हैड ए वेरी स्ट्रॉन्ग ओपिनियन व्हेन आई वाज यंग That मेरे टिफिन में किसी ने हाथ नहीं डालना, मैं किसी का झूठा नहीं खाऊंगी। ऐसे डेवलप हो जाते कुछ कुछ चीजें, बट वॉट इज दैट झूठा? हम उसके मुंह के अंदर थोड़ी डाल के खा रहे हैं, टिफिन में हाथ डाल दिया तो क्या फर्क पड़ गया? बट दे डेवलप दैट काइंड ऑफ थिंग्स। लाइक आई हैव गॉट वन मोर स्ट्रॉन्ग ओपिनियन दैट वॉट एवर हैपेंस कम एंड टेल मी द ट्रूथ, डोंट टेल मी लाइज, एंड वेरी स्ट्रांगली आई बिलीव। एंड इफ यू आर कमिंग एंड टेलिंग मी द ट्रूथ, normally I don't give any punishment or anything like that. I don't take any actions. I will explain you this is what has happened and then leave the matter. Go ahead. Confused about lot of things. उसने मुझे क्यों बोला ऐसा? वो मेरे को हमेशा ही बोलती रहती है। वो मेरे भाई को ज्यादा प्यार करती है, मुझे कम प्यार करती है। हमेशा छोटे वाले का ही फायदा होता है, और बड़ा वाला सोचता है हमेशा बड़े वाले छोटे वाले का फायदा होता है, छोटा वाला सोचता है हमेशा बड़े वाले का फायदा होता है। So there is lot of confusion that takes place. So you have to write among them, read every part of it, right? Worries about being accepted by peers and society, very important problem. This happens when you are growing up, whether you will be accepted by your peers and society. And after few years, jaise we heard that Abdul Kalam ji speaking, till 17 years or at the most till 20 years, you start developing certain things and then it becomes your nature, your character. So this is the right time where I can just trigger it out and I can tell you that whether your friends accept it or not, if your parents are accepting certain things, you should do that. Peers matlab your friends, your age group people and society. कुछ चीजें सोसाइटी में पसंद नहीं की जाती, वो चीजों के बारे में हम बहुत सारी सोचने लग जाते हैं, राइट? लोगों को देखकर हम अपनी खुद की बॉडी के साथ कंपैरिजन करने लग जाते हैं। मैं बहुत दुबला हूं, मैं बहुत मोटा हूं, मैं काला हूं, मेरे गाल ऐसे हैं, मेरे लिप्स ऐसे हैं, मेरे को मेकअप करना चाहिए, मैंने फोटो को खींचते समय में फिल्टर यूज करना चाहिए। ऑल दिस थिंग स्टार्ट हैपनिंग। Just think about your own self 5 years back. 5 saal pehle, how many of you were interested in main kaisa dikhta hun? Come on, let me know. Anyone? Main to shuru se hi aise. But now, did you develop this? Ki main kis prakar se dikh raha hun? Meri height kitni hai? Mere hairstyle kaun sa hona chahiye? Mera color thoda sa dark hai, gora hona chahiye. That is why most of you
Photoshop and your filters you put in your photographs. Am I right or wrong? Yes, teacher. Yes. वो टिकटॉक है इसका, जहां पे अलग अलग फिल्टर्स लगाकर जो चेहरा होता ही नहीं है वो चेहरा दिखाकर, अलग अलग किस्म के मेकअप्स लगाकर पीपल ट्राई टू सिंग सॉन्ग्स. आई डोंट नो, टिकटॉक में ऐसा ही कुछ होता है, राइट? एंड देन यू आर वेटिंग फॉर पीपल टू एक्सेप्ट इट. हाउ डू यू एक्सेप्ट इट? यू नो कितना लाइक्स आता है मेरे को, कितने लोग मुझे कमेंट करते हैं. मेरे फोटो पे लाइक्स नहीं आया, मैं दुखी हो गया. मेरे फोटो पे लाइक्स बहुत आ गया, मैं बहुत खुश हूँ. यस और नो, आर वी नॉट गोइंग इन दिस डायरेक्शन? यस और नो? स्पीक आउट बच्चा, दोज हु आर ऑन फेसबुक. वी आर इंटरेस्टेड. नाउ जस्ट सी दिस, थ्री ब्रदर्स, एन चंद्रशेखर चेयरमैन ऑफ टाटा ग्रुप, एन जी सुब्रमण्यम टीसीएस के, एन श्रीनिवासन मुरुगन ग्रुप का सीएफओ. ये ऑल थ्री आर ब्रदर्स. तमिल मीडियम से इन्होंने पढ़ा है, राइट? आई शुड नॉट से ब्रदर्स एज सच, यू नो अलग अलग ही हैं, बट दे आर फ्रॉम द सेम स्टेट, ठीक है? और तीन कहाँ से पढ़े हैं? गवर्नमेंट स्कूल से पढ़े हुए हैं. तो कई बार हमको ये दुख होने लगता है कि हमारे पास में ये नहीं है, बड़ा स्कूल नहीं है, हमें ये नहीं मिल रहा, हमें वो नहीं मिल रहा, बट गवर्नमेंट स्कूल से पढ़े हुए लोग भी इतने बड़े बड़े पोजिशंस पे आज बैठे हुए हैं. अब ये टमाटर का फोटो है या आम का फोटो है या अनार का फोटो है? जल्दी बोलो. टमाटर टमाटर हाँ, पर दिख कैसा रहा है? मैंगो जो मैंगो शेप, शेप. करेक्ट. अब ये कैसा टमाटर? अगर खरीदने जाएंगे तो ऐसा टमाटर तो कभी नहीं उठाएंगे हम. यस और नो? खरीदने यस जाएंगे तो ब्राउन टीचर, टमाटर ही उठाने वाले हैं. खरतर याला आंबा हुआ ऐसे हो तो, इसको आंबा आम बनना था, बट आई बाबांच्या प्रेशर मुळे याला टोमॅटो वावा लागलं. समझा, मम्मी पापा चाहते थे कि तुमको टमाटर बनना है, तो ये बेचारा आम के शेप में टमाटर बन गया. तो ना ये धड़ आम का रह गया, ना ये टमाटर रह गया. एंड दिस इज वॉट आई वॉन्ट यू टू अंडरस्टैंड. मेक योर ओन चॉइस, ट्राई एंड अंडरस्टैंड वॉट यू आर, डेवलपमेंट ऑफ द ब्रेन, ठीक है? ह्यूमन ब्रेन हैज इवॉल्व ओवर सेवरल थाउजेंड इयर्स. द स्ट्रक्चर एंड द फंक्शन ऑफ द ब्रेन आर कॉम्प्लेक्स. साइंस हैज स्टडीड द डिफरेंट पार्ट ऑफ द ब्रेन इन डेप्थ, राइट? इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड द बिहेवियर ट्रेट्स इन एडोलेसेंस, इट इज इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड डेवलपमेंट ऑफ द ब्रेन, right? In order to understand the behavior, your behavior in the adolescence age, it is very important for you to understand how your brain is developing. Let us understand how three parts of the brain are developed in simple words. First one is action brain, second one is emotional brain, and third one is thinking brain. कितने सारे आज भी ऐसे लोग हैं जो कुछ कर लेते हैं ना, कई हैं जो मैंने लिख के निकाला ना तो मेरे को याद हो जाता है. ऐसे लोग हैं जो ये बोलते हैं कि मैंने लिख के निकाला तो मुझे याद होता है. हाउ मेनी ऑफ यू आर देयर? इफ यू राइट डाउन यू लर्न. इज देयर एनीवन हु सेज लाइक दिस? स्पीक आउट. यस टीचर. सो यू फील दैट व्हेन यू राइट डाउन यू लर्न. That means your brain is an action brain. Emotional brain. Exam आता है ना उसके पहले मेरे को बराबर बराबर याद हो जाता है. उसके पहले मैं कितना भी याद करूंगा मेरे को याद नहीं होता है. Thinking brain. टीचर ने पढ़ाया, पढ़ाते समय में जो समझाया वो हमको अच्छे से समझ में आता है. Action brain. ये portion. Thinking brain.
एक्शन ब्रेन, इमोशनल ब्रेन, ब्रेन के हर अलग अलग पार्ट में आपको अलग अलग प्रकार के डेवलपमेंट्स होते हैं. दिस एरिया इज फुल्ली डेवलप्ड एट द बर्थ एंड हैंडल्स बेसिक फंक्शन नेसेसरी फॉर सस्टेनमेंट ऑफ द लाइफ एंड मोमेंट. कौन सा? योर एक्शन ब्रेन. दिस एरिया कंट्रोल्स ब्रीदिंग, डाइजेशन, हार्ट रेट, स्लीपिंग, हंगर. ये बचपन में ही डेवलप होके आता है. बॉडी टेम्परेचर एंड ऑल अदर थिंग्स. इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर कंट्रोलिंग रिएक्शंस इन सिचुएशन ऑफ डेंजर. सडनली अगर आपके मुंह के पास कोई चीज आता है तो आप ऑटोमेटिकली एक हाथ जाकर उसको रोक लेने की कोशिश करता है. येस और नो? सो दिस ऑल टेक्स प्लेस इन द एक्शन ब्रेन पार्ट. The next is emotional brain. This you should see. I call it, or it's also called as monkey brain. Right? This part of brain develops. कब develop होता है ये? During the age of 0 to 5 years. इसीलिए जो छोटे बच्चे होते हैं ना, उनको हर चीज उठा के देखनी होती है, उठा के फेंक देनी होती है, मुंह में डाल के देखनी होती है, राइट? 0 to 5 years में ये डेवलप हो जाता है. दिस एरिया इज सीट ऑफ आवर इमोशन. ये एरिया है जहां हमारे इमोशंस बहुत ज्यादा माने रखते हैं, जैसे मेमोरी, रिस्पॉन्स टू द स्ट्रेस, न्यूट्रिशन, केयरिंग, फियर, सोशल, बाकी यू कैन रीड. ठीक है, all feelings originate from emotional brain. So emotional brain जो यहाँ पर होता है, यहाँ पर ये सारी feelings आती है. ठीक है, जिसका जो part ज्यादा develop वो उस प्रकार का इंसान रहता है. Now comes the main part of it, thinking brain. This is the last area to be established. And its development takes place. कब देख लेता है ये? 20 से 24 years तक के ये सीख बढ़ता रहता है. Now you are that thinking area is developing. आपकी thinking area develop होना जब start होती है, that is the reason you start getting so many different things in your brain. This part of brain is responsible for self-control, balance, thought, problem solving, ठीक है, planning and attention, creativity, self-awareness, understanding and interpreting emotions. And that is the only reason when I got a chance, I felt I should talk to you regarding this. Because it is developing right now. आपका दिमाग यहाँ बढ़ रहा है, इसीलिए आप हर चीज को देख रहे हो, सुंदरता देखने की कोशिश करते हो, हर चीज का. दूसरे की लाइफ में प्रॉब्लम आए तो सबसे पहले जाके प्रॉब्लम सॉल्विंग करने जाते हो. रुक रुक, मैं बताता हूँ तेरे को क्या करना चाहिए. वी गो एंड डू इट और नॉट, वी डू इट, राइट? सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. जब भी ग्रोथ होता है, बहुत ज्यादा हमारे ब्रेन को डेवलप करता है. इमोशंस, फियर, इम्पल्सिविटी, ये सब चीजें हमारे adolescent brains में आती है, right? How is our brain different? आपका brain इस समय different क्यों है? इसलिए ये different है, because it is growing during adolescence. The emotional brain is highly developed. समझने की कोशिश करो. But the thinking brain is still developing. अभी डेवलप नहीं हुआ, सोचने की कैपेसिटी नहीं आई, बट इमोशंस इतने ज्यादा हावी हो जाते हैं कि हम सोच नहीं पाते. दिस इम्बैलेंस कपल्ड विद रैपिड फिजिकल एंड हार्मोनल चेंजेस मेक्स एडोलेसेंट बिहेव इन इम्पल्सिव मैनर, देयरफॉर ए रिस्की मैनर. यू आर अंडरस्टैंडिंग व्हाई दिस क्लास इज बीइंग टेकन? Their brain cannot always successfully predict, plan, react properly to harmful situation. And this is what is happening.
आपको लगता है आप इमोशनली डिस्टर्ब हो गए, आपको टीचर ने बोल दिया, आपको पेरेंट्स ने बोल दिया, आपको मम्मी डांट देती है, बिकॉज आपका इमोशनल ब्रेन तो डेवलप हो गया, बट आपकी क्रिटिकल थिंकिंग डेवलप नहीं हो पाई, आपका बैलेंस अभी भी नहीं बन पाया। इम्बैलेंस में आप इमोशनली सोचने लग जाते हैं बिकॉज अभी आपका ब्रेन डेवलप नहीं हुआ, एंड मेनी टाइम्स यू फेल टू एक्सेप्ट द रिस्पॉन्सिबिलिटी। क्या होता है, बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं आपके एज में, यू नीड फ्रीडम, मेरे को बोलने का नहीं बस। रीड द सेंटेंसेस गिवन बिलो। हैव यू एवर बीन ट्रबल्ड बाय द फॉलोइंग, इसमें से कुछ सेंटेंसेस हैं क्या जिससे आपको बुरा लगा? Your parents, your teachers do not allow you to keep a particular hairstyle or wear a particular dress. नहीं पहनने देती मेरी मम्मी ये वाला कपड़ा, मेरे पापा मेरे को ये नहीं रख के देते, मेरी टीचर मुझे ये हेयर स्टाइल नहीं करने देती है। Your parents do not allow you to stay out till late night. Late night बाहर नहीं जाने देते, रात भर बाहर नहीं रुकने देते, पेरेंट्स टेलीविजन नहीं देखने देते। अच्छा टेलीविजन देखा तो उसमें भी कौन सा चैनल देखना है वो दे विल डिसाइड। पेरेंट्स डू नॉट अलाउ यू टू ईट ऑयली फूड फ्रॉम रोड साइड वेंडर्स, आती है। वन थिंग दैट एडोलेसेंट इयर्स अर्न्स इज फ्रीडम, दे फील दैट दे नीड फ्रीडम, बस हमको फ्रीडम चाहिए, हमको जैसे हम हैं हमको रहने दो। They don't feel that they should be dependent on anyone for taking decision. They can very well understand what is good for them, that they are entitled to get, and whatever they want, they should get. और जब ये नहीं मिलता है तो गुस्सा, चिढ़, अलग प्रकार का बिहेवियर चालू हो जाता है एडोलेसेंस। आप में से कुछ लोगों ने ये फील किया है क्या? कम ऑन, राइट इन द चैट बॉक्स। ये फीलिंग्स आती है? कम ऑन मैन यार, यू पीपल आर नॉट टॉकिंग ओनली। व्हाट टीचर? ऐसी फीलिंग्स आती है गुस्से वाली जो अभी हमने देखी, वो मम्मी रात में ज्यादा देर तक जागने नहीं दे रही, बाहर घूमने नहीं दे रही, पर्टिकुलर कपड़े पहनने नहीं दे रही, दोस्तों के साथ जाने नहीं दे रही। मुस्तकिम बोलता है यस, अदिति कामले आल्सो सेज यस, शिवांगी राजभर आल्सो सेड यस, आयुष यादव सेड यस, ओके प्रिया आल्सो सेज यस, एक्सेलेंट। यू मोर, यू कैन अनम्यूट योरसेल्फ एंड स्पीक नरे बाबा। लोकेश, सोनल, ओके सोनल ओनली सेज नो टीचर, मुझे ऐसी फीलिंग नहीं आती। बाकी ऑल ऑफ खुशी, वेदांत, कुलदीप मिश्रा, सिमरन प्रसाद, यस टीचर, ओके। गेम्स खेलने नहीं, गेम्स खेलने नहीं मिल रहा है आयुष यादव को, यस टीचर। अर्पिता पनवर सेज यस, लावण्या आल्सो सेज यस, संयुक्ता सेज यस। So why this? और उस समय जो आता है गुस्सा, that is the time when you feel, Yogita also says yes, very good. At that time, you feel your parents are your enemies. यही जो है मुझे हमेशा रोकते हैं, बाकियों के मम्मी पापा तो नहीं रोकते। Emotional जो feeling आती है, that time you have to understand that your emotional brain is developed, but your critical brain is not developed. When that thinking brain will develop, that time you will understand this is not good for me and that is good for me. Until that time, you have to understand this portion, ki Baba, it is still developing, I have to listen to my parents. Is it clear? Just see these sentences once again. And you told that most of you feel this is what happens. हमको गुस्सा आती है, हमारे पेरेंट्स सुनते नहीं हैं, चिड़चिड़ होती है, फ्रीडम नहीं मिलती है, हमको मालूम है ना हम क्या कर रहे हैं,
right? This is extremely important, and this is the second thing: action and consequences. If a person gets wet in rain, right? Hey, anyone can read this? Yes, teacher. Chalo, read karo. Action and consequences. Teacher, loudly. If a person gets wet in the rain. Good. By his free will and has a desire, catches a cold. Would you feel sad, very sad about it? मतलब क्या? आप जानबूझ के पानी में भीगने के लिए गए, बारिश आई, आप जानबूझ के गीले हुए, और जब आप जानबूझ के गीले हुए उसके बाद आपको सर्दी हुई, उसके बाद आपको खुशी होती है या दुख होता है या कुछ नहीं फर्क होता? दुख होता है, दुख होता है. ओके, यश को दुख होता है. एनीवन एल्स? हाँ, दुख होता है टीचर, सैड. सैड मुझे तो नहीं होता. अगर मैं जानबूझ के गीली होने गई और मुझे मालूम है कि मैं गीली होंगी तो सर्दी होगी, ठीक है यार, मैंने मजा किया ना उस समय, ऐसा भी तो परिणाम मिलता है ना टीचर. कॉन्सिक्वेंसेस तो होते हैं, बट उस समय तो मजा आया ना. कितने लोग ऐसे हैं जो पानी में जानबूझ के रेनकोट नहीं पहनते हैं, बारिश आ रही है रेनकोट नहीं पहन रहे, अम्ब्रेला नहीं खोल रहे हैं? अच्छा, देर आर पीपल हु डोंट वेयर रेनकोट्स. थोड़े से गीले होने में उनको मजा आता है, हो गई सर्दी तो हो गई, दवाई खा लेंगे, क्या फर्क पड़ता है. चलो, सो यू नाउ नो व्हाट काइंड ऑफ पर्सन यू आर. अपने आप That shows कि आप कितने responsible हो. आपको दुख हो रहा है, आप जानबूझ के गीले हुए और उसके बाद सर्दी हुई, तो दुख होने का मतलब ही नहीं, तो क्यों गीले हुए थे? Right? Anyhow, think about these questions. Next वाला. Who is reading the next question? The next statement. If a person, any one of you. If a person drives very rush, vibrate all rules and has a result meet with a accident. Would you feel bad about it? एक पर्सन ने गंदी तरीके से गाड़ी चलाई, rash driving, सारे रूल्स उसने तोड़े. ओवरटेक हमको हमेशा राइट से करना चाहिए, वो लेफ्ट से गया. उसने स्पीड ब्रेकर पे स्पीड कम नहीं करी, एकदम बहुत गंदी तरीके से गाड़ी चला रहा था और उसका एक्सीडेंट हो गया. तो उसके बाद आपको वो अच्छा लगेगा, बुरा लगेगा या अच्छा लगेगा, या मतलब बुरा लगेगा क्या उसके लिए? नहीं टीचर, नहीं बुरा लगेगा, क्योंकि वो बुरा लगेगा. क्यों बुरा लगेगा? तूने ही तो किया ना, तू ही गलत ड्राइव कर रहा था, तूने ही रूल्स छोड़े, तूने, तेरी ड्राइविंग रैश थी. अच्छा वजह, अब तो अकल आएगी तेरे को. से दिस यस और नो? गुड, वी कैन हेल्प आल्सो टीचर. यू शुड गो एंड हेल्प. But you will not yes, feel bad. Okay. You will go and help. Helping is different thing. Because that is your nature. That is your sanskar. You are going and helping is entirely different. But you will not feel bad. अगर कोई सब सही तरीके से गाड़ी चला रहा है और उसके साथ एक्सीडेंट हुआ तो अरे बेचारा कोई गलती नहीं किया, फिर भी उसके साथ ऐसा हो, हमको दुख होता है. बट जो खुद ही नालायकी कर रहा है, गलत तरीके से गाड़ी चला रहा है, रैश ड्राइविंग कर रहा है, रूल्स तोड़ रहा है, खूब स्पीड में चला रहा है, एक्सीडेंट हुआ, अक्कल आ गई, अच्छा हुआ, नेक्स्ट टाइम से नहीं करेगा, वी फील लाइक दैट, यस और नो? यस टीचर. थर्ड वन, हु इज रीडिंग थर्ड वन? टीचर. एनीवन. If a person does not study for the entire year and as a result fail in the exam, would you feel very bad about it? So he is failing in exam. Will you feel bad about that fellow? No, teacher. No, teacher. No. As next part also you read. There are confusion. Consequences associated with every action, they could be good or bad. Hence, it is necessary
to think about the confused before doing consequences before doing as action. So these are three things. That boy went in rain purposefully. उसको सर्दी हुई तो उसकी मस्ती के कारण हुई, हमको दुख नहीं होता. सेकेंड थिंग, इतना गंदा ड्राइविंग किया, एक्सीडेंट हुआ तेरी गलती के कारण हुआ, हमको दुख नहीं होता. थर्ड थिंग, साल भर पढ़ानी तो फेल ही होगा ना. सो एवरी एक्शन देर इज ए कॉन्सिक्वेंस एसोसिएटेड विद दैट. इट कैन बी गुड और ए बैड. सो हेंस इट इज नेसेसरी टू थिंक अबाउट कॉन्सिक्वेंसेस बिफोर डूइंग एन एक्शन. कुछ भी काम करने से पहले हमको कॉन्सिक्वेंसेस के बारे में सोचना चाहिए. दिस इज वॉट इज टोल्ड टू यू. नाउ फ्रीडम के साथ रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है. फ्रीडम और रिस्पॉन्सिबिलिटी इक्वल होती है. जितनी फ्रीडम उतनी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है. एक तराजू के दो हिस्से होते हैं. रिस्पॉन्सिबिलिटी इज बीइंग रिलायबल एंड डूइंग व्हाट इज एक्सपेक्टेड और रिक्वायर्ड फ्रॉम यू. आपसे जो भी रिक्वायर्ड रहता है अगर आप उसको मानते हैं तो आपकी वो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है. नाउ रीड दिस वेरी लाउडली. फ्रीडम, फ्रीडम मेक्स अ ह्यूज रिक्वायरमेंट ऑफ एवरी ह्यूमन बीइंग. विद फ्रीडम कम्स रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर द पर्सन हु इज अनविलिंग टू ग्रो अप. द पर्सन हु डज नॉट वॉन्ट टू कैरी हिज own weight. This is a frightening prospect. Eleanor Roosevelt. Yes, Roosevelt ने ये कहा था. Freedom comes with a huge requirement of every human being. With freedom comes responsibility. Extremely important. आपको अगर freedom चाहिए तो उसके साथ आपको एक responsibility आती है. अगर मम्मी बोलती है कि रात को बाहर नहीं जाना, ये टेलीफोन नहीं खेलना, ये गेम नहीं खेलना, तो वो फ्रीडम नहीं देती है. बिकॉज आपके पास वो रिस्पॉन्सिबिलिटी अभी आई नहीं, आपको पता नहीं चल रहा कितनी देर में ये चीज खत्म हो जाएगी, कितनी देर में ये चालू हो जाएगी. आई बात समझ में? तो दिस इज एक्सट्रीमली एक्सट्रीमली इम्पोर्टेंट कि आपको पता चल जाता है कि किस तरह से फ्रीडम के साथ रिस्पॉन्सिबिलिटीज आती है. ठीक है, इसीलिए आपको बार बार बोला जाता है. सो दिस टॉपिक टुडे नाउ वी विल डील विल बी, पहले वी हैव सीन व्हाट काइंड ऑफ ब्रेन्स आर देयर, हाउ इट इज डेवलप्ड, व्हाई यू कैनॉट थिंक दैट पॉजिटिवली एज योर मदर थिंक्स, बिकॉज मदर्स थिंकिंग ब्रेन इज डेवलप्ड. यू बिकम मोर इमोशनल एट योर एज बिकॉज योर इमोशनल ब्रेन इज डेवलप्ड, वेयर एज योर अदर ब्रेन इज नॉट डेवलप्ड. ठीक है, नेक्स्ट इज फ्रीडम एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी. एक सेकेंड, हाँ, आई विल जस्ट वेट फॉर वन मिनट. एम आई ऑडिबल टू यू? यस टीचर. यस टीचर. दर्शिता, दर्शिता पहले ना मेरे ट्वेल्थ के ग्रुप में जरा पेपर सेंड कर पड़ा. थर्ड प्रीलिम्स का, ट्वेल्थ का. एक सेकेंड. सो एम आई ऑडिबल टू यू? यस टीचर. ओके, somebody has to read this also. Yash, will you read this? Anyone of you read, Re Baba? In adolescence, one yearns for freedom and feels that freedom means getting to do what one wants. ये आपकी खासियत होती है. आपको फ्रीडम चाहिए, मेरे को जो चाहिए वो मेरे को मिलना चाहिए. दिस इज जस्ट वन साइड ऑफ द कॉइन. इवन दो वन गेट्स फ्रीडम टू डू व्हाट वन वांट्स, देयर शुड बी एन अवेयरनेस अबाउट द कॉन्सिक्वेंस ऑफ द एक्शन. ये सम अप कर रहे हैं हम लोग. ठीक है, वन मस्ट बी केपेबल इनफ टू फेस द कॉन्सिक्वेंसेस टू. कॉन्सिक्वेंस ऑफ इम्पल्सिव एक्शन
done out of sense of freedom may lead to failure as such, right? And that this type of things you should not do. Like freedom hai, main chahun to bina ticket ke sawari kar sakta hun. But wrong. You need not do all these nonsense. Aapne aapka kaam aapke tarike se karna chahiye. Badon ki baatein sunna chahiye. Adolescent may try to find escape routes. Ye bahut important hai. Which could even be more harmful and may need to help from others. What does this mean? Escape route. Abhi exams chal rahi hai. Hum log exams le rahe hain. All the adults, your parents, we are trying to take your exam. And what you people are doing is, you have made another WhatsApp group where you are discussing the answers and writing the answers. I don't say everyone is doing. But did you not found an escape route? Now in Maharashtra itself, there are people who say that online exam le lo, offline mat le lo, offline mat le lo, offline mat le lo. And there was like offline hi exam hogi. तो ठीक है हमको पेपर हमारे स्कूल में करेक्शन करने दो. क्यों पेपर कोई भी करेक्शन करने दो अगर आपने सही लिखा है तो आपको मार्क्स मिलेगा. दिस इज अ वेरी ब्यूटीफुल एग्जांपल. ये देखो ये बच्चे नीचे से ऊपर चढ़ के आने की कोशिश कर रहे हैं राइट. ये उसको पकड़ने की कोशिश कर रहा है. कितना बढ़िया एग्जाम्पल है रिस्पॉन्सिबिलिटी और फ्रीडम का. उसको बचाना इसकी फ्रीडम है बट इसमें हर एक इंसान ने एक दूसरे को पकड़ना उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है. अगर इसमें से एक भी फिसला पकड़ने के बाद तीनों के तीनों नीचे जाएंगे. ब्यूटीफुल एग्जाम्पल. ऐसे नेट पे से सुंदर सुंदर एग्जाम्पल ढूंढ के फ्रीडम और रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में डालो. चूज द ऑप्शन राइट. चूज वन ऑप्शन ठीक है. और ये ऑप्शन आपने जो चूज किया आपने बहुत बार ये आपकी खुद की लाइफ में आए हुए एग्जांपल्स राइट. टू स्टडी एंड द सेकेंड वन इज टू वॉच टेलीविजन फॉर अ लॉन्ग टाइम चैट विद फ्रेंड्स. वी हैव राइट टू चूज आइदर ऑफ द टू ऑप्शन. हाउएवर इफ वी चूज ऑप्शन नंबर टू दैट इज वॉचिंग द टेलीविजन इट विल रिफ्लेक्ट इन द एग्जाम्स. आपकी किस प्रकार से एग्जाम में मार्क्स आएंगे एंड ऑल. सो दीज आर थिंग्स विच यू आर सपोज टू स्टडी. आपको चाहिए तो वीडियो में यू कैन जस्ट गो अहेड. आई विल नॉट गो इन डिटेल नाउ. रिस्पॉन्सिबिलिटी पढ़ाई है. वेस्टेज की तरफ भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है. ढंग से वेट्स भेजो. अर्थ की तरफ रिस्पॉन्सिबिलिटी है. फैमिली की तरफ रिस्पॉन्सिबिलिटी है. हमारे पास बहुत सी रिस्पॉन्सिबिलिटीज है जो हमको ढूंढ के निकालनी है कि हमारे पास क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है. लेट अस अप्लाई नाउ व्हाट वी हैव लर्न. योर फ्रेंड्स वांट टू गो फॉर लेट नाइट मूवी शो इन ए थिएटर बट योर पेरेंट्स अपोज इट. आप क्या करोगे. आपके पास क्वेश्चंस मैंने दिए. आप ये क्वेश्चंस देखेंगे और उसको उसके आंसर आप लिखेंगे एंड दैट विल कम इन द नोटबुक or your presentation, whatever you are going to make. There are six questions for you. Steps to be responsible person. Pehla admit karo. Phir usko understand karo. Phir apologize karo. Aapne agar kahin par bhi galtiyan ki, jaise kal hum discuss kar rahe the, other day, ki aapne daata to humko bura laga. Aapne admit kiya. Aapne usko understand kiya. आप में से कईयों ने सॉरी भी बोल दिया. अगर पेरेंट्स को गलत बोला है पलट के जवाब दिया तो सॉरी बोलो. मेक अप फॉर इट. हम अब आगे से नहीं करेंगे. जाके माफी मांग के अपोलोजाइज करके मेक इट अप. फिर प्रॉमिस करो एंड देन केयर फॉर अदर्स टू. दूसरों के बारे में भी केयर करो. दीज आर द सिक्स स्टेप्स टू बी ए रिस्पॉन्सिबल पर्सन अकॉर्डिंग टू मी. तो आपको रिस्पॉन्सिबल बनना है. आपको आपकी चीजें करनी है. आपकी लाइफ है. आपको फ्रीडम भी दिया जाएगा. आवर एल्डर्स ऑफन टेल अस दैट वी हैव ग्रोन अप एंड यू आर नो लॉन्गर ए स्मॉल पर्सन. ठीक है. व्हाट डज इट मीन
उसका मतलब क्या हो रहा है. As we grow up, we acquire freedom to make choices. However, when we do make these choices, we need to realize our limits also. The responsibility of our decision also lies solely with us. ठीक है? In case they go wrong, we should be ready to face the consequences. To be able to strike balance between exercising your freedom and acknowledging your limit, accepting the responsibility of your action and being ready to face the consequences of real consequences is the real meaning of growing up. So what does growing up mean? हम बड़े हो रहे हैं, हमको एक बैलेंस मेंटेन करके जाना है, किसमें? Exercising your freedom and acknowledging your limits, accepting the responsibility of your actions, be ready to face the consequences is nothing but growing up. So this, according to me, is the last part. I gave you the idea. ये मेरा हाथ, मैंने आपको idea दे दिया. Growing up, responsibility, thinking. अब आपके हाथ में है कि how you grow up. Use the concept learned in chapter in the activities. Let us apply what we have learned. आपके ऊपर है कि आप किस प्रकार से अपने फ्रीडम को यूज करेंगे. इस प्रकार से गाड़ी चलाकर, इस प्रकार. देखो, तीन क्वेश्चन मार्क्स है. What did I do? I have taken three question marks and I have tried to make a face. Can you see that? Yes, teacher. So it's just a question mark basically, and I tried to convert. This is what is called creativity. This is, you have to develop creativity among yourself. You have to become a hero. A hero is someone who understands the responsibility that comes with freedom. आपको माँ पिताजी ने फ्रीडम दिया, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी आपके साथ. विथ फ्रीडम और स्पीच कम्स द रिस्पॉन्सिबिलिटी. कुछ भी बोल दो, कहीं पर भी बोल दो, ऐसा नहीं होता है. एंड वन हैज टू बी सेंसिटिव टू पीपल विद इन द सोसाइटी. सो देयर कैन बी लिमिट्स टू व्हाट कैन बी सेड. गाली दे दो, कहीं पर भी कुछ बोल दो. एंड Working together is success. हम लोग साथ मिलकर success करेंगे, successful होंगे. Follow one's course until success is nothing but focus. अपने काम पे focus करेंगे. ये छोटे छोटे मुझे अच्छे लगे और ये इस these are the actually ये सारे के सारे यहाँ से are the some places जहाँ मुझे ऐसा लगा कि इस प्रकार के पोस्टर्स बच्चे बना सकते हैं. राइट? आप चाहें तो इसकी एक्टिविटी में एक बहुत सुंदर सा अपने हिसाब से एक अच्छा सा पोस्टर बनाइए और उसको सबमिट कीजिए. टाइटल विल बी रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड फ्रीडम. या ये देखो, रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड फ्रीडम. आप एक अच्छा सा पोस्टर बना सकते हो. आपके पास आज का टॉपिक है रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड फ्रीडम. हाउ द ब्रेन हैज वर्क्ड. देन वी हैव सीन व्हाट इज ग्रोइंग अप इन डिटेल. होप यू लाइक्ड इट. एंड विद दिस आई विल जस्ट एंड द चैप्टर हियर. एंड आई एक्सपेक्ट यू टू गिव मी द वर्क विच आई एक्सपेक्ट फ्रॉम यू. The moment you give me the work, then we will see whether we should start with the third chapter or not. But the third chapter is really interesting one, and that is values. Fourth one is social leadership. Now, I have given you two chapters. Based on these two chapters, I have given you three lectures. Now, when you give me the work of two chapters, I have made the leaders for it. I expect you to be in contact with me, get the work done from your peer group, send it to me. Let us make a new Nanhe Kadam, two different Nanhe Kadam.
इसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड ग्रोइंग के ऊपर आप लिख सकते हैं, योर आइडेंटिटी पे लिख सकते हो, सेल्फ अवेयरनेस पे लिख सकते हो, मैनेजमेंट ऑफ इमोशंस पे लिख सकते हो, किस प्रकार से आप बना सकते हो, एक पेज, तीन पेज, चार पेज, प्रेजेंटेशन, योर विश, आप उस पर जब काम करके मुझे सबमिट करेंगे, आफ्टर दैट आई विल स्टार्ट विद द नेक्स्ट टू चैप्टर्स, अदरवाइज वी विल वाइंड इट हियर इटसेल्फ. यू कैन लीव. थैंक यू.